हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ HD धाकड़ और मेरे होम गार्डन में आज आपका स्वागत है। और आज मैं आपको दिखाऊंगी मेरे होम गार्डन में अलग अलग कलर के फूल। रेड कलर, येलो कलर, वाइट कलर, ऑरेंज कलर। आपको बहुत अच्छे लगेंगे। और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं तो जल्दी से जाइए और मुझे सब्सक्राइब कीजिए। मेरे चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें और मुझे सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।